बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं होम्यो फिजिशियन फ़ाज़ा खुशनूद अपने चैनल से आज की छोटी सी बात लेकिन बहुत यूज़फुल बेनिफिशियल जो एक फिजिशियन को अपने क्लिनिक में मामूल के पेशेंट्स को देखने में बहुत हेल्पफुल रहेगी। जी, आज की वीडियो का टॉपिक है स्नीजिंग। लीजिए जनाब, आज एलर्जी का आसान तरीन नुस्खा पेश खिदमत है। पेशेंट आते हैं और क्वेश्चन करते हैं, जी मुझे एलर्जी है, स्नेजिंग है, मैं बहुत मुश्किल में हूँ, मैं क्या करूँ, कोई हल बताएं। आसान सी बात, 2 जुमलों में अपने पेशेंट को आप सही मेडिसिन तक ले जा सकते हैं और शिफा से हमकिनार कर सकते हैं। सर्दी से गर्म कमरे में आने पर अगर आपके पेशेंट को छींकें आए तो पल्साटीला को जरूर याद रखें। लेकिन अगर मरीज ये कहे कि मैं जब गर्मी से सर्दी में जाता हूँ तो मुझे छींकें शुरू हो जाती हैं, फिर होम्यो फिजिशियन को सबाडीला या नेट्रोम्योर से मदद लेनी चाहिए। आपने मेरी वीडियो देखी, बहुत शुक्रिया। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।